हैप्पी होली दोस्तों। मैं चाहती हूँ यह त्योहार हमारी खुशियों में रंग भर दे। क्या बोलते हो फिर कालू कौवे, चलो मनाते हैं होली। जंगल में एक छोटा सा घर था जिसमें टुनटुनी नाम की चिड़िया अपने बच्चों के साथ रहा करती थी। वो एक गरीब चिड़िया थी, लेकिन फिर भी वो अपने छोटे से घर में बहुत खुश थी। उसकी खुशियाँ उसके बच्चों और जंगल की खूबसूरती से जुड़ी हुई थी। टुनटुनी चिड़िया का जीवन सादा था, लेकिन उसमें बहुत सारा प्यार और ढेर सारी अभिलाषाएं थी। उसकी आंखों में एक अलग तरह का चमक था और उसे इस बात की चिंता नहीं थी कि वो एक गरीब चिड़िया है। उसके पास जो था वो उसी में खुश थी। जंगल में काला कौवा भी रहता था, जिसका नाम कालू था। कालू कौवा हमेशा टुनटुनी की खुशियों को देख के जलता रहता था। उसे लगता था कि उससे ज्यादा कोई ताकतवर और अमीर कोई नहीं है जंगल में, और उसे बहुत बुरा लगता था कि टुनटुनी जैसी छोटी चिड़िया इतना खुश कैसे रह सकती है, जबकि वो हमेशा परेशान रहता था। अब जंगल में होली का त्योहार आने वाला था। हर जगह खुशी का माहौल था। रंगों की खुशबू से सारा जंगल महक रहा था और हर पक्षी अपने दोस्तों के साथ इस त्योहार को मनाने की योजना बना रहा था। टुनटुनी चिड़िया भी बहुत खुश थी, क्योंकि यह त्योहार उनके बच्चों के लिए बहुत खास था। टुनटुनी चिड़िया अपने बच्चों से बोलती है, मेरे प्यारे बच्चों, होली आ रही है। तुम सब तैयार हो न रंगों से खेलने के लिए। मैं जानती हूँ कि तुम लोग रंगों से खेलने के लिए बहुत उत्साहित हो रहे हो। ये बात सुनकर बच्चों ने खुशी से चहकते हुए कहा, हाँ मम्मा, हम बहुत खुश हैं। हम रंग खेलेंगे और नाचेंगे गाएंगे। टुनटुनी मुस्कुराई और बोली, देखो, होली सिर्फ रंग खेलने का नहीं, होली हम लोगों को एक नया जीवन के आनंद लेने की उल्लासाएं देती है। एक दूसरे से प्यार करने का भी त्योहार है। हम हमेशा खुश रहेंगे और एक दूसरे का साथ देंगे। टुनटुनी चिड़िया की बातें उनके बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि वो जानते हैं कि होली खेलने का नहीं, एक दूसरे के दिलों को समझना और मिलन की जरूरी है। उधर कालू कौवा पेड़ पे खड़ा हुआ देख रहा था टुनटुनी चिड़िया की खुशी और बच्चों की उत्साहिता। कालू कौवा बहुत चिढ़ा हुआ था और उसकी आंखों में जलन का बहाव था। वो सोचने लगा, ये टुनटुनी चिड़िया इतनी खुश कैसे रह सकती है। मेरे साथ बहुत सारी ताकत है, लेकिन मैं फिर भी खुश नहीं हूँ। ये छोटी सी चिड़िया क्यों इतना खुश रहती है। मुझे भी ये खुशी चाहिए। मैं भी होली खेलूंगा, लेकिन मैं टुनटुनी की खुशी को नष्ट कर दूंगा। मुझे देखो, मैं उसकी खुशियों को चुरा कर देखूंगा। कालू कौवे ने अपने मन में एक बुरी योजना बनाई। उसने सोचा, अगर मैं टुनटुनी चिड़िया के रंगों में गंदगी मिला दूं तो उनकी खुशी खत्म हो जाएगी। अगर टुनटुनी परेशान रहेगी तो वह खुश नहीं रहेगी। यही तो मुझे चाहिए। कालू कौवा चुपके से टुनटुनी चिड़िया के घर आया और उसके रंगों में गंदगी डालने लगा, जो टुनटुनी चिड़िया ने अपने बच्चों के लिए तैयार किए थे। अब देखता हूँ टुनटुनी क्या करती है। अब आएगा असली मजा। कालू कौवा बुदबुदाया, लेकिन जैसे ही कालू कौवा ने रंगों में गंदगी डाली, टुनटुनी चिड़िया की नजरों उस पे पड़ गई। वो उड़ती हुई आई और बोली, क्या तुम जानते हो कालू कौवे, रंगों से अधिक हमारे दिलों का प्यार और हमारे संबंध। अगर तुम हमें दुख पहुंचाने की कोशिश करोगे तो तुम सिर्फ अपनी ही खुशी छीनोगे। हम अगर चाहे तो इन रंगों की गंदगी को फिर से साफ करके होली खेल सकते हैं। फिर तुम क्या कर लोगे। कालू कौवा हैरान रह गया और वो सोचने लगा, ये चिड़िया तो सच में बहुत समझदार है। ये कैसे इतनी आसानी से सब कुछ ठीक कर सकती है। टुनटुनी चिड़िया ने अपने बच्चों को कहा, बच्चों देखो, रंगों से ज्यादा जरूरी है हमारी मुस्कान। ये गंदे रंग हमें हमारे खुशी से नहीं हटा सकते। हम सब अपने तरीके से होली मनाएंगे, तुम सब परेशान मत होना। बच्चों ने उत्साहित होकर कहा, हाँ मम्मी, हम खुश रहेंगे
और हम कोई गंदगी नहीं लेने देंगे। हम खुशी से एक साथ होली मनाएंगे। टुनटुनी चिड़िया ने अपने बच्चों को हिम्मत दी और वो सब मिलकर गंदे रंगों को साफ करने लगे। कालू कौवा ये सब देख रहा था और धीरे धीरे उसकी जलन कम होने लगी। उसने देखा कि टुनटुनी चिड़िया और उसके बच्चे काम में लगे हुए थे और उनकी खुशी वैसे ही बनी रही जैसे पहले थी। अचानक कालू कौवे के दिल में हल्का सा पछतावा हुआ। वो सोचने लगा, हे ऊपर वाले, क्या मैंने सही किया? क्या मुझे टुनटुनी की खुशियों को बर्बाद करने का सही तरीका था? ये तो सच में सच्ची खुशी में जी रही है। मैं क्यों नहीं अपने जीवन को वैसे जी सकता? कालू कौवे को अपनी गलती का एहसास हो गया। उसने धीरे से उड़कर टुनटुनी चिड़िया के पास जाकर कहा, टुनटुनी चिड़िया, मुझे माफ कर दो। मैंने तुम्हारे खुशियों की तोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन अब मुझे समझ में आ गया है कि खुशी किसी से छीन कर नहीं, बल्कि खुद को समझ कर मिलती है। मैं भी तुमसे कुछ सीखना चाहता हूँ। ये बात सुनकर टुनटुनी मुस्कुराते हुए बोली, ये कोई बड़ी बात नहीं है। हम सबको अपने दिल की सुननी चाहिए और एक दूसरे के साथ खुशी बांटनी चाहिए। होली तो एक मौका है हम सभी को दिलों के एक साथ जोड़ने का। तुम भी हमारे साथ मिलकर होली मनाओ। हैप्पी होली दोस्तों। मैं चाहती हूँ यह त्योहार हमारी जिंदगी में खुशियों का रंग भर दे। क्या बोलते हो फिर कालू कौवे? चलो मनाते हैं होली। फिर कालू कौवे थोड़ा सा शर्मिंदा हुआ, लेकिन वो टुनटुनी चिड़िया के बातों को समझा। फिर वो टुनटुनी के साथ होली खेलने गया। वो थोड़ा सा हिचकिचाहट महसूस कर रहा था, लेकिन फिर उसने देखा कि टुनटुनी चिड़िया और उसके बच्चे रंगों में खेल रहे हैं, तो फिर उसने भी अपने जलन और दुख को छोड़ दिया। कालू कौवे ने रंगों के साथ मजे करना शुरू किया और सभी पक्षी खुशी खुशी होली खेल रहे थे। कालू कौवे ने एहसास किया कि खुशी किसी से छीनने से नहीं मिलती, बल्कि उसे अपने दिल से अपनाना होता है। इस तरह से टुनटुनी चिड़िया ने कालू कौवे को सिखाया कि जीवन में खुश रहने के लिए कोई बड़ा चीज नहीं चाहिए, बस अपने दिल में प्यार और आत्मविश्वास होना चाहिए। होली का त्योहार केवल रंगों का नहीं, बल्कि एक दूसरे के साथ मिलकर खुशी मनाने को होता है। और इस तरह टुनटुनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ होली की खुशी मनाती रही और कालू कौवा भी अपनी जिंदगी में सच्ची खुशी महसूस करने लगा।